ठीक है। बहुत स्पेशल सब्जी बना रहे हैं, सगुनी मीट बना रहा है। मेरे मामा है कुकमैन, बहुत अच्छे बनाते हैं। और मामा इधर पूरा मीट सीट काट के बैठा हुआ है। इधर में टमाटर, आलू, प्याज सब है। मीट देखना तो वो मीट है, ये पेट है अभी। ठीक है, आज के लिए इतना ही। टाटा बाय बाय। नावा को देख लो लास्ट।